could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? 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 Assalamu alaikum. Hi everyone. Good evening and welcome back to my YouTube channel. This is my sister's birthday vlog which I wanted to share you. Okay guys, how are you all? I hope you all are well. तो जनाब आज का दिन मेरे लिए बहुत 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 ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि आज के दिन मेरी बहुत ही क्यूट सी बहुत प्यारी सी सिस्टर दुनिया में आई थी। तो मुझे बहुत खुशी है कि अल्लाह ताला ने मुझे इतनी क्यूट सी इतनी प्यारी सी पर्सनालिटी की सूरत में मुझे एक बहन दी है। तो मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो जनाब आज के व्लॉग का मकसद ये था कि मैं अपनी खुशी में आप सबको शामिल करूं क्योंकि आप लोग भी मेरी फैमिली है। आई कंसिडर यू एज माई फैमिली। सो आई वांटेड टू शेयर यू माई हैप्पीनेस माई ब्लेस्ड डेज विद यू। तो ये हमारी तैयारी चल रही है। मेरा और सवेरा के सेम ड्रेसेस थे एज़ यूजुअल। हमारे ड्रेसेस सेम ही होते हैं। तो वो क्या कहते हैं, सेम थॉट्स, same dresses and same theme, just like this. I have a little note for my sister which I want to express my feelings and sentiments.
my dear sister Savera. It's very special day for you and for me, of course. I had no sister, no one to share my inner expressions. But then Allah Almighty gave me a blessed personality like you. I must say, you're not only you, but also me. Actually, you are me. And you're not only my sister, but also my soulmate, my best friend ever I have. So I want to tell you, you are not something for me. You are everything to me. Be blessed. Love you a lot. I'm always here for you. Inshallah, inshallah. तो जनाब ये सिंपल सी लुक है। आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी, इस वजह से हम बहुत ज़्यादा हैवी ड्रेसेस कैरी नहीं कर सकते थे, इसलिए हमने फोकस किया कि हम समर फैब्रिक में ही ड्रेसेस की कलेक्शन करें। और ये आउटफिट केस्ट्रिया ब्रांड से हमने लिया था। And here we go. But the girl have arrived. And मैं आपको क्या बताऊँ कि वो किस कदर खुश थी और मैं किस कदर खुश थी, ये तो मेरे पास अल्फाज ही नहीं कि ये वो मोमेंट था मेरी लाइफ का जिसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती। आई हैव नो वर्ड्स हाउ टू एक्सप्रेस माई फीलिंग्स। तो मेरी मैं बहुत खुश थी इस टाइम पे, बट मैंने उन लोगों को, उन फैमिली मेम्बर्स को, उन रिलेटिव्स को बहुत ज़्यादा मिस किया जो किसी वजह से स्टे नहीं कर सके थे और शामिल नहीं हो सके थे। स्पेशली मेरी बहुत एक क्यूट सी मेरी कज़न है माहम फ्रॉम बिहारी। तो क्योंकि वो 2 दिन पहले जा चुके थे तो किसी वजह से वो शामिल नहीं हो सके, तो उनको मैंने बहुत ज़्यादा मिस किया। तो आई होप कि वो इस वीडियो को देख के बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रही होगी, बहुत खुश हो रही होगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जनाब केक कट किया जा रहा है। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे टू यू सवेरा, मैनी मैनी रिटर्न्स ऑफ द डे। इस टाइम पे मुझे बहुत ज़्यादा मुझे शौक़ था कि मैं उसके फेस पे क्रीम लगाती, लेकिन उसने इसकी परमिशन नहीं दी कि हम वीडियो में इस तरह का कुछ करें, लेकिन बाद में मैंने इस शौक़ को पूरा कर लिया था। तो ये जनाब केक है जो आमिर स्पेशल बनवा कर लाए थे और इसके ऊपर सवेरा का नाम टाइप करवाया था। और ये वो बलून्स है जो हमने बहुत टाइम लगा के हमने फुलाए थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसमें से हाफ से ज़्यादा तो हो चुके थे, फट चुके थे। एंड नाउ दिस इज़ गिफ्ट अनबॉक्सिंग टाइम। गैस व्हाट इज़ दिस? ये क्या है? गैस करें। आप लोग देख रहे होंगे, ये तो चेक है जनाब। तो चेक का क्या करना है बर्थडे गिफ्ट में? तो एक्चुअली इसकी वजह ये है, ये बाबा जान ने सवेरा को एज अ गिफ्ट दिया था कि जो भी वो कुछ भी शॉपिंग करना चाहती है तो वो उसको मतलब अपनी मर्ज़ी से शॉपिंग कर सकती है। और ये मैं इसको तंग कर रही हूँ, सजा रही हूँ। और इसके अलावा ये केशिया का ड्रेस है। एक्चुअली 2 ड्रेसेस थे इसमें, एक मेरा था और एक सवेरा का था। हम दोनों के सेम ड्रेसेस, मोस्टली हम लोग केशिया के आउटफिट्स बहुत ज़्यादा कैरी करते हैं। तो इसके ये एक कुर्ता है, इसके साथ दुपट्टा और ट्राउज़र जो है अलग से बनवाया है। तो ये बहुत खूबसूरत बना हुआ है, बहुत ही आउटस्टैंडिंग कुर्ता है, बहुत लॉन्ग स्टाइल में है और ऑलमोस्ट इसकी प्राइस थी 3990। तो ये आप साथ में
एक क्लिप देख रहे होंगे जब हम केशिया विज़िट करने के लिए गए थे, तो उसमें हमें ये 1 माह पहले पसंद आया था, लेकिन ये एक पीस था, हमने ऑर्डर किया था एक्चुअली, लेकिन हमें तब मिला नहीं था। तो ये जनाब, ये गिफ्ट गोल्ड की चेन, ये मेरी तरफ से है सोया के लिए। इसके अलावा आमिर ने हमसे प्रॉमिस किया था कि वो हमें KFC लेकर जाएंगे। ये एक सरप्राइज़ है। इंशाल्लाह आई विल शेयर द व्लॉग। I hope so you like my birthday celebration vlog. Thanks for watching. Allah Hafiz.